एक हरे भरे जंगल में मीटू तोता रहता था जो बहुत बातूनी था। और वहीं पास में चंचल चिड़िया रहती थी जो बहुत मेहनती थी। एक दिन तेज तूफान आया। मीटू अपने मजबूत घोंसले में बैठकर घमंड से बोला, हाँ हाँ, मेरा घर तो कितना सुरक्षित है, मैं तो मजे से रहूंगा। बेचारी चंचल चिड़िया का कमजोर घोंसला टूट गया। उदास होकर मीटू के पास गई और मदद मांगी। मीटू ने घमंडी होकर कहा, मैंने तो पहले ही कहा था, मेहनत करो और अच्छा घर बनाओ, अब मैं तुम्हें पनाह नहीं दे सकता। चंचल चिड़िया रोते हुए चली गई और मेहनत से नया घोंसला बनाना शुरू कर दिया। थोड़ी देर बाद एक बड़ा शिकारी पक्षी मीटू के घोंसले पर झपट पड़ा। डर के मारे मीटू चीखा, बचाओ बचाओ, सीख, घमंड अच्छा नहीं